हेलो दोस्तों, प्राइमेक्स चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज मैं आपको इस जिग के बारे में बताने वाला हूं जो यूनिवर्सल ये पीसीबी है। ये यूनिवर्सल जिग है। इससे हम ऑल कंप्रेसर हम यहां पे चेक कर सकते हैं, जैसे कि डबल डोर, सिंगल डोर, गोदरेज, वर्लपूल एंड एलजी, सैमसंग, सारे इसमें कंप्रेसर हमारे चेक हो जाते हैं। ये अपनी ही मैन्युफैक्चरिंग है, मतलब कि एक इसमें पीसीबी लगी हुई है और साथ में कुछ इसमें मॉडिफाई किया हुआ है, मतलब उसके हिसाब से जो सारे कंप्रेसर चेक हो जाए इस हिसाब से इसमें काम किया हुआ है दोस्तों। तो इसको कैसे यूज करते हैं, हम किस तरीके से हम इसे कहीं भी लेके जाते हैं, तो किस तरीके से हम कंप्रेसर चेक कर सकते हैं। जो कि इन्वर्टर सीरीज हम इससे कंप्रेसर चेक कर सकते हैं, जो सिंगल डोर, डबल डोर, आप कोई सा भी इससे चेक कर सकते हैं। तो आज मैं बताने वाला हूँ दोस्तों किस तरीके से चेक कर सकते हैं और कहाँ से ये आपको बाय करनी है, कहाँ से ये आप खरीद सकते हैं और कितने रुपए की, सब कुछ इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो चलिए दोस्तों वीडियो करते हैं शुरू। वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों मैं कहना चाहूँगा, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो दोस्तों लाइक जरूर करें और साथ में वीडियो को शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, आपको यहाँ पे एक जिग दिखाई दे रही होगी UVW, ये हमारा कहलाता है। तो UVW को जो है हम इस तरीके से, हम जो हमारा कंप्रेसर के 3 हमारे टर्मिनल है, तो आप इसको इस तरीके से लगाएंगे। तो जैसे ही ये यहाँ पे इस तरीके से लग जाएगा, ये दोस्तों मैंने यहाँ पे ये जिग को मैंने लगा दिया। अब सपोज कर लीजिए कि आपका जो जिग है, जो आपके कंप्रेसर का जो आपके टर्मिनल है, जो आपके UVW होते हैं हमारे, तो अगर सपोज कर लीजिए ये कॉमन वाली जो ऊपर है हमारी, अगर वो सपोज कर लीजिए नीचे आ गई है, तो हम इसको इस तरीके से हम घुमा के लगा देंगे। अगर ऊपर है तो हम इस तरीके से लगाएंगे, मतलब जो ऊपर वाला पॉइंट है अगर नीचे, तो आप इसको इस तरीके से घुमा के लगा दीजिए। अगर ऊपर हो तो इस तरीके से लगा दीजिए। अब यहाँ पे इसको लगाने के बाद आपको यहाँ पे सिर्फ मेन प्लग आपको लगाना है। तो जैसे ही आप इसमें मेन प्लग लगाएंगे तो ये हमारा इंडिकेटर जल जाएगा। यहाँ फ्रेंड हमारा इंडिकेटर जलने के बाद यहाँ पे इस बटन का हमारा यूज रहता है दोस्तों। ये आपका बटन जो है ऊपर की साइड में रहना चाहिए, यहाँ पे रहना चाहिए। अगर सपोज कर लीजिए आपका बटन नीचे है तो आपका जो कंप्रेसर है वो चलेगा नहीं। फिर आपको अगर ये बटन ऑन रहा और आपने मेन प्लग लगा दिया, करंट हमारा अंदर जा चुका है, तो आपको करीब 20 सेकंड आपको रुकना पड़ेगा। तो ये बटन हमेशा इस तरीके से रहना चाहिए। तो ये बटन इस तरीके से रहेगा और हमारा इंडिकेटर में लाइट आएगी। आप यहाँ पे देखिए, स्विच को मैंने ऑन कर दिया है, इंडिकेटर जल चुका है। अब जैसे ही हमारा करंट यहाँ पे जाए तो कम से कम नहीं तो 8 सेकंड से 10 सेकंड हमें रुकना है। उसके बाद हम इस बटन को दबाएंगे और जैसे ही हमारा 8 से 10 सेकंड दबने के बाद ये बटन दबेगा हमारा, तो उसके बाद हमारा जो कोई सा भी कंप्रेसर वो हमारा स्टार्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे मेरे 10 सेकंड करीब हो चुके हैं और मैं इसको यहाँ से इसको दबा देता हूँ और ये हमारा कंप्रेसर जो है स्टार्ट हो चुका है दोस्तों। ये आप देखिए, ये डबल डोर का हमारा कंप्रेसर दोस्तों, ये हमारा कंप्रेसर स्टार्ट हो चुका है। अब सपोज कर लीजिए ये मैंने यहाँ से मैंने बंद कर दिया है। अब यहाँ से मैं इसको खोलता हूँ और बटन मेरा ऑन है, मतलब कि यहाँ से मेरा बटन ऑन है, तो ये हमारा कंप्रेसर यहाँ पे नहीं चल पाएगा दोस्तों। अब मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे मेरा बटन ऑन हो चुका है, करंट अंदर जा चुका है, कंडेंसर वगैरह सब कुछ मेरे जो है यहाँ पे चार्ज हो चुके हैं। तो इसके लिए मैं क्या करूँगा, यहाँ से स्विच को बंद कर दूंगा या फिर मैं प्लग को निकाल दूंगा, दोनों में से एक काम करूंगा मैं। उसके बाद जो है करीब 20 सेकंड में यहाँ पे रुकूंगा, जो कि मेरे कंडेंसर चार्ज हुए हैं वो डिस्चार्ज हो जाए। तो यहाँ पे मैं रुकता हूँ 20 सेकंड और इस बटन को मैं करता हूँ बंद। और यहाँ पे उसके बाद जो है मैं इसको यहाँ से लगाता हूँ और करीब यहाँ पे मेरे 20 सेकंड हो चुके हैं। करीब 10 से 20 सेकंड आपको रुकना है, आपको खुद आइडिया हो जाएगा जब आप इसको यूज करेंगे तो। और ये बटन हमेशा बंद रहना चाहिए, मतलब ऑफ रहना चाहिए। और जैसे ही हम इसको लाइट को ऑन करेंगे, मतलब यहाँ से ऑन करेंगे, इंडिकेटर हमारा जलेगा। और फिर करंट जाने के बाद यहाँ पे आपको 10 सेकंड, 5 सेकंड से 10 सेकंड हमें वेट करना है। उसके बाद हम इस बटन को दबा देंगे तो आपका कोई सा भी कंप्रेसर हो तो वो स्टार्ट हो जाएगा। ये हमारा डबल डोर का है, आप यहाँ पे देख पा रहे हैं। ये आप देखें सैमसंग का डबल डोर का है। आप इसमें गोदरेज, सैमसंग, LG, वर्लपूल यहाँ पे मैं चेक कर चुका हूँ दोस्तों। यहाँ पे मैं कंप्रेसर कोई सा भी, यहाँ पे मैं जब भी काम करने जाता हूँ तो इसी जिग को मैं लेके जाता हूँ। तो यहाँ पे मैं ऑन करता हूँ, ये हमारा जो है जो इंडिकेटर है वो जल चुका है। अब मैं यहाँ से करीब 5 सेकंड के बाद मैं यहाँ से इसको स्टार्ट करता हूँ। 5 सेकंड के बाद ही आप इसको स्टार्ट करें। तो यहाँ पे मेरे ख्याल से 5 सेकंड हो चुके हैं और मैं इसको यहाँ से ऑन कर दिया है। ऑन करने के बाद मेरा जो कंप्रेसर है वो स्टार्ट हो चुका है दोस्तों, आप यहाँ पे देख रहे हैं। ये दोस्तों इस तरीके से ये हमारी जिग काम करती है और इसके अंदर भी पीसीबी है, कुछ यहाँ पे मॉडिफाई किया हुआ है। अगर आपको ये चाहिए तो www.primax चैनल पर जाकर यहाँ पे आप खरीद सकते हैं। बहुत ही अच्छे दामों में ये आपको मिल रही है और ये यूनिवर्सल है, आप इसको कहीं भी लेके जा सकते हैं, कहीं भी आप इसको यूज कर सकते हैं। तो ये डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दिया है,
या फिर आप www.primexchannel.com पर जाके इसको आप परचेज कर सकते हैं। और बाकी अगर आपको कोई इसके बारे में इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप मुझसे व्हाट्सएप पे आप मेरे को कॉल कर सकते हैं या आप व्हाट्सएप पे मुझे मैसेज कर सकते हैं। तो जो जिसको भी चाहिए डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप वहाँ जाके उसको खरीद सकते हैं, या आपको कोई और इंक्वायरी हो तो आप मुझसे पूछ सकते हैं www.primexchannel.com। तो दोस्तों कैसी लगा हमारी वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक जरूर करें और वीडियो शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नई इन्फो साथ। ओके, बाय बाय।